देखिए हम लोग कैसे मीट बना रहे हैं। खस्सी का मीट है, खाना है। जो जो भाई शेयर करे, कमेंट में जरूर जरूर लिखे किसको किसको खाना है। सब लोग बनाता है मीट। देखिए हम लोग ड्राइवर आदमी बनाते हैं तो हम लोग का मीट का कलर देखिए, साफ गमक रहा है एकदम। देख रहे हैं, अभी भुजाइए रहा है। जब तक ले लाल नहीं होगा, जब तक ले हम लोग छोड़ेंगे नहीं इसको। हम लोग देखिए कैसे ट्रक में हम लोग मीट बनाते हैं। ये आप लोग दिखा रहे हैं, बिन पानी के मीट है। पानी हम लोग तय को नहीं डाले हुए हैं। इतना स्वादिष्ट भोजन